अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज का व्लॉग करते हैं शुरू। तो आज हम आपको दिखाएंगे कि मुर्गी के पकोड़े कैसे बनाते हैं। तो सबसे पहले हमने गोश्त को धो लिया है पानी से अच्छी तरह, और अब हम इसके अंदर मसाला लगाएंगे और फिर इसे थोड़ी देर के लिए ऐसे पड़ा रहने देंगे। दोस्तों, अब हम इसे मसाला लगाएंगे। अब हम इसको मसाला लगाएंगे। ये है कढ़ाई गोश्त मसाला, ये अब हम इसके अंदर डालेंगे। ये अदरक पाउडर है, अब हम इसके ऊपर ये डालेंगे। अब हम गार्लिक पाउडर डालेंगे ऊपर। अब हम नमक डालेंगे इसके ऊपर। तो दोस्तों, अब हम इसके ऊपर हल्का सा बेसन लगाएंगे ताकि ये जायका दुबाला हो जाए। अब हम इसके ऊपर हल्का हल्का पानी छिड़केंगे और इसको अच्छी तरह मिक्स करेंगे। जैसा कि आप लोग देख सकते हैं कि अब ये सही तरह मिक्स हो चुका है। अब हम इसको 15 से 20 मिनट ऐसे ही पड़ा रहने देंगे, और 15 से 20 मिनट के बाद हम इसे ऑयल के अंदर ना इसको हम बनाएंगे। तो जैसा कि आप लोग देख सकते हैं कि ऑयल खूब गर्म हो चुका है। अब हम इसके अंदर गोश्त डालेंगे। अब हम इसके अंदर गोश्त को डालेंगे ताकि सही तरह भुन जाए। तो दोस्तों, अब हम इसको इसी तरह थोड़ी देर के लिए भुनने देंगे, और आंच इसकी थोड़ी तेज़ ही रखेंगे क्योंकि शुरू में आंच तेज़ रखी जाती है और बाद में आंच को हल्का कर लिया जाता है। तो जैसा कि आप देख रहे हैं, साथ ही साथ आपको इससे पहले कि हमारा गोश्त बने, हमारे गोश्त के पकौड़े बने, आप हमारा चैनल सब्सक्राइब कर दीजिए और हमारी लेटेस्ट अपडेट्स के लिए बेल आइकन को प्रेस कीजिए। अब हम इसको उल्टाएंगे क्योंकि दूसरी साइड पक चुकी है, और अब हम इसकी जो साइड नहीं पकी वो उससे नीचे करेंगे ताकि वो भी सही तरह पक जाए। जैसा कि आप लोग देख सकते हैं कि अभी इतना सही रेड नहीं हुआ। जब तक ये रेड नहीं होगा तब तक हम इसे नीचे नहीं उतारेंगे क्योंकि तब तक ये सही पकेगा नहीं। जितनी देर तक हम इसे ऊपर रखेंगे उतनी देर तक ये ठीक रहेगा। अभी इसे हम सही तरह सुरख करेंगे ताकि ये बहुत ज़्यादा लजीजा बन जाए। तो जैसा कि आप लोग देख सकते हैं कि बेहतरीन गोश्त रोस्ट हो चुका है। अब हम इसे नीचे उतार लेंगे। अब हम इसे नीचे उतार लेंगे।